जी अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी हैदर रज़ा। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इन दो फ्रिजों का कंपैरिजन कर रहे हैं हम। एक है 438 आईडी मॉडल और एक आ रहा है हमारा 438 आईएफ मॉडल। दोनों हायर के मॉडल्स हैं और इनमें मैं आपको बताऊंगा कि डिफरेंस क्या है और फीचर्स में कौन कौन सा फ़र्क आ रहा है। सबसे पहले हम आईडी मॉडल की तरफ चले जाते हैं कि आईडी मॉडल कौन सा है। ये हमारा आ रहा है फुल डिजिटल पैनल के अंदर, जिसमें कंपनी ने आपको ऑप्शन दी है इकोसिस्टम मोड की, एनर्जी कंट्रोल ऑप्शन। ये कंपनी ने ना रीस्टॉक किया है दोबारा, ये पहले मॉडल भी आता होता था, वही डिज़ाइन दोबारा कंपनी ने लॉन्च किया है। ये ऊपर वाला पोर्शन है इसका। ऊपर वाले पोर्शन में दोनों तरफ लाइटें ली गई हैं कंपनी ने, सेंसर भी लगा हुआ है और टेम्पर्ड ग्लास शेल्फें हैं दोनों। 120 kg वेट बर्दाश्त कर सकती है फी शेल्फ इसके। ऊपर वाले पोर्शन में 2 बोतल गार्ड दिए हुए इन्होंने। फ्लेक्सिबल ड्राइव, एफडी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, टर्बो कूलिंग के लिए फ़ैन दिया है, एडवांस स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस एक्सपर्ट्स और 1 डे 1 यूनिट इसकी कंजप्शन है और ये सोलर वगैरह पे भी चल सकती है। ये डिजिटल इन्वर्टर है, ओरिजिनल डिजिटल इन्वर्टर। नीचे वाले पोर्शन की तरफ चलते हैं तो सामने इसका जो बाहर हमने लिखा मिला था कि टर्बो कूलिंग के लिए फ़ैन है, वो ये सामने लगा हुआ है और इसी के अंदर कंपनी ने ये ब्लू कलर की लाइट लगाई है जिसे हम यूवी लाइट कहते हैं। ये खुद ब खुद ही बैक्टीरिया को किल करती रहती है। फ़ैन चलता रहता है, कूलिंग रोटेट करती है और बैक्टीरिया किल होते रहते हैं। नीचे वाले पोर्शन में इसके सेंसर्स भी लगे हुए हैं जो हमें टेम्परेचर बताते हैं कि ये कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे चल रही है। इसके नीचे वाले पोर्शन में हमें 3 बोतल गार्ड मिल जाते हैं। डिज़ाइन बहुत अट्रैक्टिव है, नया डिज़ाइन है। वैसे इसके अंदर 4 डिजिटल सेंसर्स होते हैं, एक ऊपर वाले पोर्शन में, एक नीचे वाले पोर्शन में, एक इसके दरवाजे में लगा होता है, चौथा इसके कंप्रेसर में लगा होता है। अब हम चलते हैं आईएफ मॉडल की तरफ। ये हमारा आईएफ मॉडल है 438 आईएफ। डिज़ाइन भी बहुत प्यारा है और कलर स्कीम और टेक्नोलॉजी के लिहाज से मैं आपको बताता चलूँ कि सेम वही डिस्प्ले है टोटल इसका। इसमें भी हमें इकोसिस्टम मोड मिल जाएगा। एआई ये हमें ऑटो सेट पे रखते हैं, बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से खुद ही सेटिंग करता रहता है। सुपर कूल है, नीचे वाला खाना जल्दी कूलिंग करेगा, सुपर फ्रीज ऊपर वाला। एंड लास्ट इकोसिस्टम एनर्जी कंट्रोल ऑप्शन। ये आ रहा है ट्विन इन्वर्टर प्लस। ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है इसकी, कंप्रेसर भी इन्वर्टर है और फ़ैन भी इन्वर्टर है। एडवांस स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस एक्सपर्ट है। इसमें HCS फ्रेशनेस का सिस्टम है, ह्यूमिडिटी कंट्रोल सिस्टम जिसे कहते हैं। 1 डे 1 यूनिट और सोलर अडाप्टिव है। ऊपर वाले पोर्शन में चलते हैं तो सेम आईडी मॉडल ही की तरह ऊपर वाले पोर्शन में लाइटें हैं, सेंसर लगा हुआ है, वही साइज़ है, सेम ग्लास शेल्फ्स हैं, 2 बोतल गार्ड्स हैं इसके अंदर। नीचे वाले पोर्शन में चलते हैं तो सामने हमें फ़ैन दिया हुआ है, सेम आईडी मॉडल ही की तरह, वही टेक्नोलॉजी वाला। नीचे वाली शेल्फ में आते हैं तो हमें सेंसर मिल रहा है। इसके अंदर अब हमारे पास 4 शेल्फ्स आ जाती हैं। 3 शेल्फ्स आ गई हैं हमारे पास टेम्पर्ड ग्लास, और जो ये एक शेल्फ है ये रिवॉल्विंग और स्लाइडिंग ट्रे से हम कहते हैं। ये हमारी आ रही है प्लास्टिक के अंदर केक पिज़्ज़ा रखने के लिए, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसमें हमारे सेम उसी तरह ही 3 बोतल गार्ड मिलते हैं, मगर साथ ये एक्स्ट्रा एक ब्यूटी एंड केयर बॉक्स, अद्वियात और मेकअप रखने के लिए एक बॉक्स मिलता है जो मूवेबल है। अब HCS लिखा हुआ था तो ये है HCS टेक्नोलॉजी। इसके फूड बॉक्स के अंदर एक कंपनी ने फ़िल्टर लगाया हुआ है, HCS ह्यूमिडिटी कंट्रोल सिस्टम, जो मॉइस्चर को कंट्रोल रखता है और फल और सब्जियों को डबल टाइम तक फ्रेश रखता है, जिससे चीज़ें हमारी ख़राब नहीं होती। तो चीज़ बहुत अच्छी है। एज़ कम्पेयर टू कूलिंग साइकिल दोनों का सेम है, मगर ज़्यादा बेटर ये है कि हम IF मॉडल ही लें क्योंकि वही ज़्यादा लेटेस्ट है और प्राइस में कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं आ रहा। थैंक यू।